इस पीसीबी में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है, वैसे कोई मॉडिफिकेशन नहीं है, फिर भी आप करना चाहो तो कर सकते हो। यह 47R का है, इसको मैंने 100R यूज किया हुआ है। हीटिंग की वजह से एक साइड हीट होने लगती है, तो उसके लिए सेंस के लिए यूज होता है। चाहो तो सेम यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक टाइम के बाद हीटिंग इसमें फिर बंद हो जाती है। स्कीमेटिक ये मिस्टर कार्टिनो का है, डिज़ाइन मेरा है, मैंने ये डिज़ाइन किया हुआ है पीसीबी पे। और कुछ कंपोनेंट नहीं मिल रहा था, जैसे 33 के वहाँ 1 kVA का यूज होता है, ये नहीं मिल रहा था तो इसको बनाया गया है। यहाँ पे भी 390R नहीं मिलता है, 30R 2 वाट में नहीं मिलता है। बाकी का आप देख सकते हैं, को बनाने में कुछ कंपोनेंट भी चले थे। 10R का रेजिस्टेंस देखिए हीट हुआ है, तो ठीक है। 400 वाट है, 4 ohms पे। NCS चेक कर लेते हैं। रात का टाइम है, इस वजह से ज़्यादा तेज़ वॉल्यूम नहीं करेंगे। ट्रांसफार्मर 25025 यूज किया है 5 एम्पियर पे। हीटसिंक थोड़ी सी हैवी लगानी पड़ेगी इस पर। और ये 12 वोल्ट की सप्लाई के लिए इसको यूज किया हुआ है। आप तो थोड़ी हैवी लगा करके इसे यहाँ पे माउंट करा सकते हैं, अच्छा रहेगा। इसकी पीसीबी मॉडिफिकेशन करने के बाद या जो भी प्रॉब्लम मुझे लग रही है, वैसे तो मैं अब फाइंड नहीं कर पाऊँगा, इसलिए मिस्टर कार्टिनो का डिज़ाइन है, इस पर फाइंड करना बहुत मुश्किल ही होता है। और ये अभी लेटेस्ट डिज़ाइन है, लास्ट ईयर का ही है, अभी फाइनल डिज़ाइन है। तो देखते हैं अगर पॉसिबल होता है, हमसे कुछ हो पाता है। हो सकता है कि मॉसफेट सही नहीं हो, जिसको यूज़ किया थे मॉसफेट सही नहीं थे, हीट हो रहे थे, लीकेज है, तो इसमें भी लीकेज हो सकता है। इसमें ये वाले मॉसफेट यूज़ करने के लिए बोला गया था 640, मैंने इसके लिए बना रखा हुआ है। तो देखते हैं, तभी मुझे लगेगा कि फाइनल हो गया है तो मैं इसकी पीसीबी शेयर कर दूँगा। अभी इसकी पीसीबी देखता हूँ, जैसा भी होता है 1-2 बार ट्राई करेंगे, उसके बाद ही शेयर करूँगा। नहीं तो ये गुड है, अच्छा है, 4 ohms पे डबल 12 इंच बजाने के लिए बेस्ट है।